ଆପଣ रिंगटोन मोबाइल रे सेट करेंगे। चलतु देखा फास्ट जीवे सेटिंग को गला परे ऑडियो प्रोफाइल रे क्लिक करेंगे। क्लिक कला बड़े बोलिए इंटरफेस देखा जीव इंटरफेस देखा जीव आपण एटी क्लिक करदेवे। एडिट ऊपर क्लिक करदेवे। क्लिक कला पर वॉल्यूम देखेगा। वॉल्यूम एटी देछि जियो 4G कॉल रिंगटोन एटी क्लिक करेंगे। रिंगटोन कस्टम रिंगटोन ए प्रकार रिंगटोन सेट करि परिबे। जानी पारले तो रिंगटोन केमती सेट करा जाए। आज एतिकी रोची नमस्कार। किसी जानवा पाइथिबे जदि नुआ वीडियो देखुचंते चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। आउ ऑल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे।